पिछले कुछ वक्त से देश में हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट के काफी ज्यादा मामले सामने आए हैं। ऐसे कई मामलों में हार्ट अटैक आने के चंद पलों के अंदर ही मौत हो गई। डराने वाली बात यह है कि हार्ट अटैक से अचानक जान गंवाने वालों में ज्यादातर युवा थे। हेल्थ एक्सपर्ट्स इसके लिए खराब लाइफस्टाइल, अल्कोहल, स्मोकिंग जैसे फैक्टर्स को जिम्मेदार मानते हैं। और तो और बदलता मौसम भी हार्ट अटैक के जोखिम को बढ़ा रहा है। दरअसल मौसम के बदलने से लोगों के बीच इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ता है। खान पान में बदलाव, एक्सरसाइज में कमी की वजह से भी हार्ट अटैक की संभावनाएं बढ़ जाती है। युवाओं को दिल की बीमारियों से बचाने के लिए अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करना सबसे जरूरी है।